और कोई ईश्वर है ही नहीं सिवाय जीवन के। ये जीवन का विस्तार ही परमात्मा है। इसके अतिरिक्त, इसके अलावा कहीं कोई दूर बैठा हुआ आकाश में कोई परमात्मा नहीं कि जिसके 3 मुंह हैं, कि जिसके 4 हाथ हैं, चतुर्भुज। ये सब बच्चों की कल्पनाएं, बचकानी कल्पनाएं, छोटे बच्चों को समझाने के लिए। अब इन झूठों के हमें बाहर होना होगा। जीवन परमात्मा है। वृक्षों में, नदियों में, पहाड़ों में, पशुओं में, मनुष्यों में, वो जो अनंत फैला हुआ है, परमात्मा उसी का नाम है। कहीं सोया है, कहीं जागा है। जहां जाग गया है वहां बुद्धत्व है, वहां प्रतिपल आनंद ही आनंद है। जहां सोया है वहां प्रतिपल दुख ही दुख है।